नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका घरेलू उपचार में। आज हम बात करने वाले हैं पुरानी खांसी, सूखी खांसी। तो दोस्तों, पुरानी खांसी, सूखी खांसी इस समस्या है एक प्रकार की और परेशानी का। तो इसे हम आसानी से दूर कर सकते हैं, बिल्कुल ही घरेलू उपचार, और ज़्यादा मेहनत भी नहीं करना है और बहुत ही आसानी से इसे हम बना सकते हैं। तो आइए आज बनाते हैं हम उसका कारगर उपाय और बनाने की विधि क्या है, प्रक्रिया जानते हैं। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले हमें चाहिए दूध। तो आप दूध को 1 गिलास ले ले दूध। उसके बाद दूसरा है हमारा खजूर। ये देखिए दोस्तों, 4-5 खजूर ले लें आप, और इन सब को हम मिलाकर बनाएंगे रामबाण उपाय सूखी खांसी और पुरानी खांसी के लिए। चलिए दोस्तों, पहले बर्तन को गरम करते हैं और इनमें हम दूध को गरम करेंगे। तो ये मैंने डाल दूध को थोड़ी देर गरम कर लें, बाद थोड़ा पूरी अच्छी तरह से गरम हो जाए दूध, उसके बाद हम डालेंगे इनमें ये खजूर जो हमने लिया था कटोरी में। ये खजूर को इनमें 4-5 इस तरह डाल दें, और डालने के बाद इन्हें धीरे से अच्छे से पकाएं। अब इसको इसी तरह हम थोड़ी बीच बीच में चला के हमें पकाना है। जब अच्छे से ये पक जाए, कम से कम 5-10 मिनट तक धीरे धीरे पकाएं, जब तक कि इस खजूर का रस दूध में मिल न जाए अच्छी तरह से। किया है, अब लगता है ये अच्छी तरह से पक गए हैं। अब इन्हें हम उतार लेंगे। ये देखिए दोस्तों, अब मैंने इन्हें निकाल लिया है बर्तन को। अब इन्हें हमें गिलास में या किसी बर्तन पे आप जिसे सुविधा अनुसार इन्हें छान लेना है। इन्हें अब हम दूध को, ये देखिए दोस्तों, ये मैंने छान लिए हैं, और बाकी जो छानने के बाद जो बचता है इन्हें एक कटोरे में आप दोस्तों, मैंने कटोरे में इन्हें निकाल लिया है, और जो बाकी बचे हैं इन्हें भी निकाल लेते हैं। इन्हें एक कटोरे में निकाल के अच्छे से रख दें। ये मैंने 4-5 ही डाले थे एक बार के लिए, आप 2-3 भी डाल सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं डालना है दोस्तों एक बार के लिए। ये देखिए मेरा छान के बचा हुआ ये खजूर और ये दूध में रस में मिले हुए ये दूध। अब इन्हें हमें क्या करना है दोस्तों, दूध को हमें पी जाना है। ये विधि दोस्तों हमें रात को सोने से पहले करना है। रात को ये ज़्यादा कारगर है और काम भी बहुत ज़्यादा करता है। ये घरेलू उपचार है दोस्तों, आप इसे घर पे ट्राई करें। बहुत अच्छी विधि है और बहुत ही कारगर है। तो दूध को हम पी लेंगे, और ये बाकी बचा जो खजूर है इन्हें हम चबा के खा लेंगे अच्छे से। दूध को पहले पी लेना है और इसे चबा के खा जाना है दोस्तों। ये एक रामबाण उपाय है सूखी खांसी और सूखी सर्दी के लिए, खांसी सर्दी के लिए और सूखी खांसी के लिए, और जो बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है तब ये बहुत ही कारगर और घरेलू उपचार है। तो ऐसे ही अच्छे और वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते, और भी अच्छे वीडियो इस आगे लाते रहेंगे घरेलू उपचार में। धन्यवाद दोस्तों, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।